शुभंकर भट्ट है। मैं डिमना रोड मानगो जमशेदपुर का रहने वाला हूँ। लॉकडाउन के पूर्व ही मैं उत्तर प्रदेश से जमशेदपुर आया था। इसी बीच एक दिन बुखार होने पर टीएमएच में भर्ती कराया गया। टीएमएच में 14 दिन डॉक्टरों के द्वारा अच्छे देखभाल से अभी मैं बिल्कुल स्वस्थ हूँ। मेरी जांच रिपोर्ट भी नेगेटिव आई है। टीएमएच से डिस्चार्ज होने के बाद मुझे 14 दिन होम क्वारंटाइन में रहने को कहा गया, जिसे मैं पूरा कर चुका हूँ। अब मैं बिल्कुल स्वस्थ हूँ। मेरी सभी लोगों से अपील है कि जिस व्यक्ति को सर्दी, खांसी या सांस लेने में तकलीफ हो, वे जिला प्रशासन को यह सूचना ज़रूर दें, ताकि सिर्फ आपका पूरा परिवार, शहर और समाज सुरक्षित रहे।